हार्ट साउंड्स, हमारा हार्ट दो टाइप की साउंड प्रोड्यूस करता है, लब और डब। ये दोनों साउंड स्टेथोस्कोप की हेल्प से सुनी जा सकती हैं। पहली साउंड लब तब प्रोड्यूस होती है जब एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व यानी कि बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व क्लोज होती है, और सेकंड साउंड डब तब प्रोड्यूस होती है जब हमारी सेमी ल्यूनर वॉल्व यानी कि अयोटिक और पल्मोनरी सेमी ल्यूनर वॉल्व क्लोज होती है। ये दोनों साउंड्स में डिस्टर्बेंस आ सकती है जब दोनों वॉल्व से खराब हो जाए। उस टाइम पे हिजिंग साउंड प्रोड्यूस होती है जिसको हार्ट मर्मर कहा जा सकता है, और ये कंडीशन सिफिलिस और रिमेटिक फीवर में देखी जा सकती है।